नमस्कार फ्रेंड, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम खांसी की सबसे अच्छी दवा माने जाने वाली ग्रिलेंटस सिरप के बारे में जानने वाले हैं। क्या डोज होगा, क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, क्या हमें सावधानियां रखना चाहिए सिरप का इस्तेमाल करते समय, कौन कौन इस सिरप का इस्तेमाल कर सकता है प्रेगनेंसी लैक्टेशन में। ग्रिलेंटस सिरप से जुड़ी सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं, वीडियो के लास्ट तक बने रहें। खांसी के बारे में एक डिटेल वीडियो हमारी बनी हुई है कि सूखी खांसी और गीली खांसी या खांसी कितने प्रकार की होती है और कौन सी खांसी में कौन सी सिरप, वो में लिंक है, आप वहां पे जाके उस वीडियो को भी देख सकते हैं। इसके कंपोजिशन या मुख्य घटक के बारे में बात करें तो ग्रिलेंटस सिरप के अंदर हमें डेक्सोमेथोर्फिन 5 mg 5 ml की स्ट्रेंथ में हमें देखने को मिलता है। यह एक खांसी को ठीक करने का काम करता है जो सूखी खांसी में प्रयोग किया जाता है। यह खांसी को कम करने वाला एक कफ सप्रेजेंट होता है जो सूखी खांसी को रोकने में मदद करता है। वही सेकंड में देखें क्लोरफेनेरामाइन मैलेट। क्लोरफेनेरामाइन मैलेट एक एंटीहिस्टामाइन होता है जो एलर्जी की प्रतिक्रिया को कम करता है, जिसमें खांसी और नाक से पानी बहने की समस्या में हमें राहत मिलती है। वही नेक्स्ट देखें हम गुआफेनेसिन। इसके अंदर हमें 50 mg 5 ml की स्ट्रेंथ में देखने को मिलता है। बलगम वाली खांसी होती है उसको ठीक करने का काम करता है। वहीं सेकंड देखें हम अमोनियम क्लोराइड। अमोनियम क्लोराइड एक कार्बनिक रासायनिक यौगिक होता है जो नमक जैसा हमें देखने को मिलता है, जो इनके साथ में होता है तो खांसी को ठीक करने का यह काम करता है। का इस्तेमाल सूखी और बलगम वाली खांसी दोनों में इसका प्राय प्रयोग इसके उपयोग के बारे में अगर हम बात करें तो इस सिरप का इस्तेमाल हम खांसी में कर सकते हैं और इसके अंदर जो अमोनियम क्लोराइड और क्लोरफेनेरामाइन है इसके हम सूखी और गीली खांसी में दे सकते हैं, या जुकाम सर्दी है तो उसके साथ में भी हम इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। गले की जलन, गले में खराश हो रही है या गले में सूजन है या किसी प्रकार की एलर्जी से संबंधित खांसी हो रही है, कफ हो रहा है या बलगम को बाहर निकालने में यह सिरप मदद करती है। तो इस सिरप का इस्तेमाल आप सूखी खांसी में और बलगम वाली खांसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यह सिरप OTC में आती है, जिसे डॉक्टर के बिना प्रिस्क्रिप्शन पर भी दिया जाता है, तो इसे आप आसानी से मेडिकल स्टोर से परचेज कर सकते हैं। डोज के बारे में बात करें तो इसे 5 साल से कम उम्र के बच्चे को यह नहीं देना चाहिए, उनमें नहीं दी जाती। इसके अंदर जो गुआफेनेसिन होता है वो 5 साल के से छोटे बच्चों में इसका प्रयोग वर्जित होता है। इसके जनरली डोज के बारे में बात करें तो एक एडल्ट व्यक्ति खाना के बाद 10 ml सुबह शाम इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है और बॉडी वेट के अकॉर्डिंग इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। 10 साल के बच्चे के लिए इसे 5 ml सुबह शाम या 5 ml 3 बार कंडीशन के अनुसार सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। इसके कुछ अल्टरनेट ब्रांड के बारे में बात करें, ग्रिलेंटस सिरप यदि ना मिल रही हो तो उसके जगह पे कुछ आप ब्रांड और भी परचेज कर सकते, जैसे कि एस्कोरेल D+, एम्ब्रोलाइट D, बेस्टोकॉप और टस्क्यू DX। ये ब्रांड आप मार्केट में परचेज कर सकते हैं। ग्रिलेंटस की जगह पे आप इन ब्रांडों को परचेज कर सकते हैं। तो इस सिरप का इस्तेमाल करते समय हमें निम्न सावधानियां रखना चाहिए। यदि आपको किसी दवा से एलर्जी है तो इसे ना लें। यदि इसके अंदर देख पा रहे हैं आप डेक्सोमेथोर्फिन, क्लोरफेनेरामाइन मैलेट, गुआफेनेसिन, अमोनियम, यदि ये कंटेन हमें देखने को मिल रहे हैं, इन कंटेनों से एलर्जी होने वाले पेशेंट इस दवा का प्रयोग ना करें। गर्भवती महिला और शिशु बच्चों को इस दवा का सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ले लेना चाहिए, क्योंकि कई कंडीशन में इन दवा को प्रेस्क्राइब किया जाता है और कई कंडीशन में इस दवा का इस्तेमाल करना वर्जित होता है। शराब या अन्य नशीली दवाओं के साथ इसका सेवन ना करें, इसे बच्चों की पहुंच से दूर रखें। तो 5 साल से नीचे के बच्चों को इस सिरप का इस्तेमाल नहीं करना है। तो जनरली इसके साइड इफेक्ट हमें देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन इसके अंदर जो कंटेन होते हैं उन कंटेन से एलर्जी होने वाले पेशेंट को कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि नींद आना या चक्कर आना, पेट में गड़बड़ी, उल्टी, सिर दर्द, मुंह का सूखापन, त्वचा पर चकत्ते। ये कॉमन से साइड इफेक्ट हमें देखने को मिल सकते हैं। यदि ऐसे कोई साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल रहे हैं तो तुरंत ही इस दवा का प्रयोग करना बंद करें, और यदि इससे ज़्यादा कोई साइड इफेक्ट आपको देखने को मिलता है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। आशा करते हैं वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें, और ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकन प्रेस कर लेना है ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन जरूर पहुंचे। हमारे चैनल पर ऐसी मेडिसिन से संबंधित, बीमारियों से संबंधित वीडियो अपलोड होती रहती हैं।